हेलो दोस्तों, हर हर महादेव। बाइक का फर्स्ट गियर लगाने पर चेन में से आवाज़ आती है कटाक से, जबकि हमारा चेन सेट भी अच्छा होता है, चक्के के दांते भी घिसे नहीं होते हैं, चेन का लॉक भी नया होता है और पीछे के ड्रम रबर और चक्कर की बेयरिंग भी अच्छी होती है, तब भी आवाज़ आती है। तो इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करें? तो आगे के स्पॉकेट चक्कर खोल देना है। स्पॉकेट चक्कर खोलने के बाद ये साफ में ग्रीसिंग कर देना है। साफ में ग्रीसिंग कर देना है। कई बार क्या होता है कि वॉशिंग करने पर बाइक ये साफ सूखी पड़ जाती है और आगे का चक्का भी सूखा पड़ जाता है। इसकी वजह से आगे से आवाज़ आने लगता है। ऐसे चक्का लगा देना है, फिर लॉक लगा देना है और मीडियम बोल्ट टाइट कर देना है। फिर नया ऑयल डाल देना है और लुब्रिकेंट कर देना है ऐसे। तो दोस्तों आवाज़ चली जाएगी। तो मेरी जानकारी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।